क्रिकेट की इनसाइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले क्रिकेट की एक्सक्लूसिव खबरें। टीम इंडिया के लिए अपने पहले ही टेस्ट मैच में शतक लगाने वाले और अगले सचिन तेंदुलकर कहे जाने वाले पृथ्वी शॉ को बीसीसीआई ने प्रतिबंधित कर दिया है। पृथ्वी शॉ डोपिंग में बुरी तरह फंस गए हैं और उनके क्रिकेट खेलने पर रोक लगा दी गई है। मगर सच सिर्फ इतना नहीं है, बल्कि सच तो ये है कि पृथ्वी शॉ को 19 साल की उम्र में अय्याशियों की लत लग चुकी है, जिसके बाद अब माना जा रहा है कि इतनी कम उम्र में ही पृथ्वी शॉ का करियर खात्मे की ओर है। तो क्या है पृथ्वी शॉ का पूरा सच, आपको सब कुछ बताते हैं। आप भी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, साथ ही पृथ्वी को लेकर अपना कमेंट जरूर लिखें। तो पृथ्वी शॉ डोपिंग में बुरी तरह फंस गए हैं, जिसके बाद बीसीसीआई ने उन पर 8 महीने का प्रतिबंध लगा दिया है। यानी अगले 8 महीने तक वो क्रिकेट खेलना तो दूर, क्रिकेट की प्रैक्टिस भी नहीं कर पाएंगे और उनका प्रतिबंध मार्च से शुरू होकर 15 नवंबर 2019 तक रहेगा। बीसीसीआई के मुताबिक उनका सैयद मुश्ताक अली टी20 टूर्नामेंट के दौरान डोपिंग परीक्षण किया गया और उन्हें टर्बुटेलाइन के सेवन का दोषी पाया गया। हालांकि कहा जा रहा है कि टर्बुटेलाइन खांसी की दवा में था, जिसे पृथ्वी शॉ ने पिया था और पृथ्वी शॉ ने भी खुद ट्वीट किया कि उन्होंने खांसी की दवा ली। मगर यही टर्बुटेलाइन नशे के सामान में भी पाया जाता है। जी हाँ, पृथ्वी शॉ पर कई तरह के गंभीर आरोप लग रहे हैं। आरोप है कि पृथ्वी शॉ बहुत जल्दी मिली सफलता के बाद गलत रास्तों पर चलने लगे हैं और नशे की आदतों को भी गले लगा चुके हैं। भारत के ऑस्ट्रेलिया दौरे से भी पृथ्वी शॉ को इन्हीं अय्याशियों की वजह से वापस भेज दिया गया था और अब तो टर्बुटेलाइन के पकड़े जाने के बाद साफ हो गया है कि पृथ्वी पर नशे का कितना ज्यादा प्रभाव हो चुका है, और वो भी सिर्फ 19 साल की उम्र में। पृथ्वी ने अपना आखिरी टेस्ट मैच अक्टूबर 2018 में खेला था और अब अगर उनकी जगह खेलने वाले ओपनर टेस्ट मैचों में अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो पृथ्वी शॉ की शायद ही टीम इंडिया में वापसी हो और उनका करियर करीब करीब खत्म ही माना जाए। हाँ, अगर पृथ्वी सब कुछ छोड़कर कड़ी मेहनत करते हैं तो उनका सिर्फ चांस बन सकता है, मगर अय्याशी की लत ने पृथ्वी के शानदार करियर पर ब्रेक तो लगा ही दिया। तो आपका पृथ्वी शॉ पर क्या कहना है? क्या पृथ्वी शॉ जैसे नए क्रिकेटरों पर पैसे की चमक भारी पड़ रही है? कमेंट करके अपनी राय जरूर दें, साथ ही वीडियो को शेयर भी करें। फ्लेम मीडिया रिपोर्ट।